अस्सलाम वालेकुम, हाय, आदाब। एक बार फिर से हम वीडियो लेके आए एमएस बर्ड्स चैनल पे। आज हम आए मॉडर्न बर्ड्स जंक्शन सेटअप पर। जो बासित भाई का सेटअप है माशाल्लाह, ज़ेब्रा फिंच की है इनके पास ब्रीड और अच्छी क्वालिटी है, पूरी सब एक नंबर क्वालिटी है। और जो नॉर्मल ज़ेब्रा फिंच है इन्होंने हाइट और लेंथ भी अच्छी की है, जैसा कि आप देख सकते हैं, हाइट और लेंथ। तो हम फिर बासित भाई से मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम बासित भाई। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और कैसे हैं बासित भाई? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम आज आपका बर्ड्स का सेटअप देखने आए हैं, तो आप हमको आपके पास जितनी भी नॉलेज है दीजिए, ताकि जो यूट्यूब पे हमारी वीडियो देख रहे हैं, जो नए शौकीन हैं, उनको भी पता चलेगा कैसे इनको मेडिसिन देना है या कैसे रखना है इंशाल्लाह। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं बासित भाई। तो ये बासित भाई के सेल के लिए है गोल्डन फिंच, अच्छी माशाल्लाह क्वालिटी है, ये सेल के लिए। इसके लिए मैं अलग से भी वीडियो डालूँगा। और चलिए तो फिर हम कॉकटेल्स का देख लेते हैं। तो ये कॉकटेल्स का है, ये भी सेल के लिए। इस पैर है शायद और एक सिंगल है, वो हम वीडियो में जो वीडियो बनाएंगे उसके अंदर डाल देंगे कंफर्म क्या है। तो चलिए फिर फिंच के सेटअप की तरफ। तो यहाँ से बासित भाई का फिंच का सेटअप स्टार्ट होता है। ये है पहला पेयर, सब ब्रीडिंग पेयर है। बासित भाई आपके पास टोटल कितने पेयर है ब्रीडिंग पेयर ज़ेब्रा के? मेरे पास पूरे 20 पेयर है टोटल। माशाल्लाह 20 पेयर है बासित भाई के पास टोटल। और अभी कुछ बच्चे भी निकले हुए हैं बासित भाई के पास। तो हम धीरे धीरे बासित भाई से कुछ नॉलेज भी लेंगे और इनका बर्ड्स का केज का सेटअप भी देखेंगे। ये इसकी फ़ीमेल बॉक्स में गई हुई है मेल के, ये भी अंडे दिए शायद। तो दूसरे केज देखते हैं हम। बासित भाई के पास का फिश। बासित भाई ये अभी लगता नवे बच्चे निकले हैं ना? हाँ अभी अभी निकले हुए हैं। तो आपने इनका बॉक्स हटा ले? हाँ बॉक्स हटा दिया इसके लिए कि वो जल्दी सेल्फ फीडिंग पे आ जाना। सेल्फ मतलब इनका बॉक्स हटाने का रीज़न क्या है? इसका बॉक्स हटाने का रीज़न यही है कि अगर हम लोग बॉक्स रखेंगे, बॉक्स के बाहर आने के बाद बर्ड्स को, तो बार बार अंदर ही जाके बैठते, खुद से वो खाते नहीं। तो उनका बॉक्स हटाने से फ़ायदा ये होता कि वो खुद से खाना जल्दी सीख लेते। अच्छा, मतलब ये सेल्फ लेट होते हैं, मतलब जितने दिन में होना चाहिए जितने लेट आप बॉक्स रखेंगे वो उतने दिन बॉक्स के अंदर ही रहना ज़्यादा पसंद करते। ठीक है, तो चलिए नीचे का केज। तो चलिए दूसरा केज देखते हैं। ये है दूसरा पेयर बासित भाई का। तो बासित भाई हमें ये बताइए आप कि आप इनको क्या क्या देते हैं, मतलब कितने एज के बाद इनको लगाते हैं ब्रीडिंग के लिए? ब्रीडिंग के लिए मैं उनको छः महीने के बाद ही लगाता। कुछ लोग 4 महीने के बाद लगाते, लेकिन मैं कंप्लीट 6 महीने के होने के बाद ही उनको ब्रीडिंग पे लगाता। तो उसकी वजह से उसके रिजल्ट ज़रा अच्छे आते अपने को। अच्छा, तो आप इनको मतलब जब आप इनको बॉक्स देते हैं ब्रीडिंग के लिए, तो उसके पहले कुछ मेडिसिन चालू करते, कुछ दवा ऐसा कुछ? हाँ मेडिसिन उनकी बगैर मेडिसिन के तो होता नहीं ना, क्योंकि केज में रखते हैं ना हम लोग उसको। तो उनको मेडिसिन कंपलसरी है, उनको देना ज़रूरी है। मल्टीविटामिन है और कैल्शियम वगैरह है, ये सारी चीज़ें अपने को ओरली उनको देना ही पड़ता। तो देखिए बासित भाई के पास क्वालिटी भी एकदम अच्छी है माशाल्लाह। देखिए इस जोड़े की लेंथ वेंथ भी एकदम हालत में भी, जो हेल्थ में भी अच्छा है, क्वालिटी वाला जोड़ा है। इसको कहेंगे एकदम ऐसा लग रहा है कि कुछ बड़ा होगा तो जंबो के उसमें चल जाएंगे। अच्छी हाइट भी लिया है जोड़े ने। तो हम बाजू का केज देखते हैं। तो बासित भाई आप क्या देते हैं इनको मेडिसिन में? ब्रीडिंग लगाने से 10 दिन पहले मैं इनको मेडिसिन देना शुरू कर देता। पहले 2 दिन लीव 52 में देता, उसके बाद 1 दिन का गैप होने के बाद मल्टीविटामिन यानी विमरल हो गया, A to Z हो गया, कोई भी, ये मैं 6 दिन कंटिन्यू फिर उनको मल्टीविटामिन देता। 6 दिन के बाद फिर उनका डब्बा लगा देता। जैसे ही वो नेस्ट बनाना शुरू कर देते तो फिर मैं उनको कैल्शियम प्रोवाइड कर देता। अच्छा, तो आप पहले बॉक्स लगाते फिर उसके बाद ये चालू करते? हाँ, उसके बाद फिर मैं कैल्शियम देना शुरू कर देता। अच्छा, तो मतलब आप जो कैल्शियम देते हो उसका इन पे क्या वो पड़ता है सर? उसका कैल्शियम देने का रीज़न ये है कि जब वो अंडे जो है तो देना चालू करती फीमेल, तो उसको कैल्शियम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहती।
अब हमारे पास केज में उनको कैल्शियम नहीं दे सकते ना, इसके लिए उनको ओरली मेडिसिन के थ्रू ही हम लोग उसको कैल्शियम प्रोवाइड करेंगे, तो उनके अंडे जो है तो वो अच्छी क्वालिटी के निकलते और तकरीबन फर्टाइल निकलते। तो माशाल्लाह आपके पास क्वालिटी ज़ेबरा की बहुत अच्छे, देखिए लेंथ सब अच्छी है। तो हम इनके जो ये बारी ये बच्चे निकले थे तो वो भी बताते, चलिए चलते हैं उनके केज की तरफ। ये उनके जो आपको बच्चे बताए थे उसके पहले की क्लच के बच्चे निकले हुए, अब ये कंफर्म मेल फीमेल दिख रहे, समझ में आ रहे। देखिए आप, लेंथ भी अच्छी है। बासित भाई अभी टोटल कितने महीने के हुए? ये अभी 3 महीने के हैं। तो आप इनको कितने महीनों के बाद लगाएंगे, कितने मंथ के बाद? इनको मैं 6 महीने के बाद ब्रीडिंग पे लगाऊंगा। अभी ये 3 महीना हो गया और 3 महीने के बाद मैं इनको ब्रीडिंग पे लगाऊंगा। तो बासित भाई राले में आपने क्या मिक्स फीड मिलाई है जो राले में दिख रही? ये मैं राला खुद लाके मिक्स फीड तैयार करता घर में। तो इसके अच्छा। अंदर अपना सादी कंगनी है बारीक वाली, हाँ, और पेट्स लाइफ का फ्रूट मिक्स है, और कनेरी सीड्स है, और इसके अलावा कारेला है। बस ये 3 आइटम है, 3-4 आइटम है, इसमें ही वो फिंच के लिए इनफ है। तो मतलब तो अब जो आप दवाई देते इनको, तो हम वो देख लेते क्या देते। तो बासित भाई चलो अब हम स्टार्ट करते हैं। तो ये Li52 है ना? हाँ, ये Li52 है। ये ह्यूमन्स में यूज़ होता। ये लीवर टॉनिक है, ये बर्ड्स के लिए बहुत ही अच्छा रहता। इसकी वजह से उनका लीवर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता और उनको खाना पीना हम लोग जो भी देते वो अच्छे से उनको हजम हो जाता और उनका वेट गेन होता उससे। तो उनका अभी वजन आप स्टार्टिंग में देते? जैसे ही ब्रीडिंग पे लगाने से, जैसा अभी बर्ड ब्रीडिंग के लिए रेडी है तो पहले 2 दिन यही मैं दे देता, Li52 पहले 2 दिन। ठीक है। और ये विमरॉल? ये विमरल है, ये मल्टीविटामिन है। इसमें हमारे केज के अंदर धूप नहीं आती, इसके लिए इसके अंदर सबसे ज़्यादा जो है D3 है, तो इसको देना भी बहुत ज़रूरी है। तो ये विमरल मैं Li52 2 दिन देने के बाद 1 दिन के गैप दे के फिर 4 दिन विमरल कंटिन्यू देता ब्रीडिंग पे लगाने से पहले। अच्छा, मतलब जो आप सनलाइट नहीं मिल पाती, जैसे हाँ। आप रूम में रखते हैं, किसी हॉल में रखते हैं जहाँ सनलाइट नहीं मिल पाती, उसके लिए अच्छा है। हाँ, उससे ये रिकवर हो जाते बर्ड। और ये कौन सी है बासित भाई? ये भी मल्टीविटामिन है, ये A to Z है। हाँ। A to Z है। अगर आपके पास विमरल अवेलेबल नहीं है तो आप उसके जगह में ये A to Z यूज कर मतलब ये विमरॉल का काम करती है? हाँ, ये विमरल का काम करेंगे। इसको भी ऐसी देना है? हाँ, उसको भी सेम वही है। तो बासित भाई आप ये मतलब जब इनके पानी की ट्रे में डालते हैं तो कितने कितने बूंद डालते हैं? 1 कप, जैसा ये जो 1 कप है ये 50 ml का है मेरे पास का, तो 1 कप में मैं 3 ड्रॉप डालता सारी। मतलब अगर मिनरल डालूंगा तो 3 ड्रॉप, Li52 डालूंगा तो भी 3 ड्रॉप, ऐसा 50 ml। और ये मेकालविट? ये मेकालविट ये कैल्शियम है। जैसे ही हम लोग नेस्ट लगा देंगे, उनका जो डब्बा लगा देंगे, वो उन्होंने जैसे ही नेस्ट बनाना चालू कर दिया, वहाँ से आपको मेकालविट डालना है, क्योंकि इसके अंदर कैल्शियम बहुत ज़्यादा है। तो जब बर्ड्स अंडे देना शुरू करते तो उनको कैल्शियम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहती है। तो आप जैसे ही मेकालविट देना चालू करेंगे तो उनकी एग की क्वांटिटी भी बढ़ जाएंगी और उनकी फर्टिलिटी भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। हाँ, मतलब जब बर्ड्स कमज़ोर हो जाते हैं ना, बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाते हैं, उनको कैल्शियम की ज़रूरत रहती है, तो उसमें आपको मेकालविट डालना ज़रूरी है। तो ये बासित भी ब्रीडिंग को लगाने वाले हैं, इसमें कुछ फीमेल्स कम है, कुछ 10 कुछ मेल्स है इसमें और फीमेल कुछ 2 फीमेल्स है। तो इनके लिए बॉक्स भी लगाया गया है। तो अभी बासित भाई इनको भी ब्रीडिंग को लगाने वाले हैं, ये भी ब्रीडिंग के काम के हो चुके हैं। बाकी जो मेल है इनके लिए बासित भाई फीमेल लाएंगे और इनको ब्रीडिंग को लगाएंगे। तो फ्रेंड्स, आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारी इस वीडियो को शेयर लाइक भी कीजिए। और ये लोकेशन है औरंगाबाद रोशन गेट बासित भाई के पास। अगर आपको आना, और जो मैंने आपको कॉकटेल का और गोल्डन का बताया था, मैं उसकी भी आपको अलग से वीडियो डाल दूंगा, वो भी सेल के लिए। तो थैंक यू गाइस हमारी वीडियो देखने के लिए। बाय।